दिया था गांव का मनुष्य। आज हम गहरे ध्यान में थे तो अचानक से जैसे अपन पलक नहीं झपकते, इतनी सी देर के लिए वो व्यक्ति वापस दिखा और वो उसका बैक दिखा, पीछे का पोर्शन, और फिर वो ओझल, मतलब क्षणिक एकदम से। तो हम एकदम से चौंके, ये क्या हुआ? मतलब पुनरावृत्ति हो गई गुरुजी, ऐसा भी होता है क्या? वो आपका बहुत खास बंदा था, आपके सानिध्य में रहने वाला बंदा था, आपके अति सानिध्य यानी बहुत ही नजदीकी था। इसलिए उसकी स्मृति यानी उसका संस्कार आपके अंदर समाया हुआ है। ठीक है जी ये गुरुजी। ध्यान। हाँ, ये आपका बहुत ही खास शत्रु या मित्र, ध्यान देना, दोनों हो सकते हैं। शत्रु भी हो सकता है, आपका अपना भी हो सकता है। या तो अपने से जिससे बहुत ज्यादा प्यार होता है वो उसका संस्कार बनता है, या बहुत से ज्यादा किसी की बहुत सी अधिक नफरत होती है तब वो संस्कार बनता है। साधारण में कोई संस्कार नहीं बनता। यानी साधारण में मन के अंदर कोई रील की उपज नहीं हो पाती, छाया नहीं आ पाती, चित्र नहीं बनता। विशेष में ही चित्र बनता है। तो वो चित्र आपके अंदर समाया हुआ है, कुछ दिन में समाप्त हो जाएगा। हाँ जी। जी जैसे चलो कल का विषय लेते हैं। डॉक्टर साहब, कल का विषय यही है कि परमात्मा से कैसे वार्तालाप हो। यही ओमती जी का प्रश्न था। जी गुरु जी। गुरुजी, ये सत्यपति जी महाराज के एक शिष्य हैं, स्वामी विवेकानंद जी। ये अभी 15 दिन पहले करीब अजमेर आए थे। तो गुरुजी हम उनसे मिले थे। तो मैंने उनसे पूछा कि स्वामी जी, आप समाधि लगाते हैं? तो उन्होंने कहा बिल्कुल लगाते हैं, और समाधि में हम प्रभु से ज्ञान भी प्राप्त करते हैं। तो फिर हम आगे तो कुछ बात कर नहीं पाए उनसे, पर हमको बड़ा अच्छा लगा कि स्वामी जी उनसे प्रभु से बात भी करते हैं और समाधि में जाते हैं, ज्ञान प्राप्त करते हैं। तो गुरुजी, तो ये जो ज्ञान प्रभु से बात होती है, ये सिर्फ समाधि अवस्था में ही तो संभव है ना? सामान्य ध्यान में तो संभव नहीं होता होगा गुरुजी। देखिए, हृदय के अंदर जो एक आवाज आती है ना, एक भाव अंदर से प्रकट होता है जो हमें एक ईश्वर आगाह करते हैं, होशियार करते हैं। वही ईश्वर का वार्तालाप है, वही ईश्वर से बात करना है। वहां अगर आप ध्यान से देखेंगे, जब अंदर से कुछ भाव उपज रहा है, आपको खुद पता चलेगा। इतना सूक्ष्म होता है, इतना सूक्ष्म हो जाता है, ये होता है कि वो ग्रहण करने में बहुत कठिनाई होती है। स्थूल बुद्धि से वो ग्रहण नहीं हो पाता। बहुत ही सूक्ष्म जब बुद्धि होती है तभी उसकी पकड़ हो पाती। ये तो हो गया ईश्वर से वार्तालाप। अब यहाँ आप जब ध्यान देंगे तो अंदर से एक आवाज आ रही हो, आप अभी भी चल रही है, आप बैठ जाइए तो आप देखो संकल्प और विकल्प तो चल रहे होते हैं। चल रहे होते कि नहीं? किसी बात को सोचने लग जाओ, ऐसा करो, कैसा होगा। किसी प्लानिंग को आप अंदर बनाते रहिए, देखो दो भाव चल रहा है कि नहीं चल रहा है, करके देखो थोड़ा सा। दो भाव चलता है। एक भाव ये कि ऐसा कर लो,
फिर दूसरा भाव आता है कि ऐसा नहीं करना, फिर भाव आने लग जाता नहीं इसमें अच्छा रहेगा, फिर आता है पता नहीं क्या होगा। इसमें दो प्रकार का भाव चल रहा होता है। एक भाव मन के द्वारा आप विचारों बुद्धि के द्वारा कर रहे हैं, एक आत्मा का भाव है। कभी कभी अंदर से एक आवाज और आ जाती है, वो ईश्वर की है आपकी प्लानिंग में। जहां भय, अगर उस भाव वो भाव आ रहा है, उस भाव को सोचकर आप खुश हो रहे हैं, लेकिन उसी भाव को सोचकर जब आपको अंदर से भय आने लगा तो ये ईश्वर का भाव है। जब किसी का आप भला करने की जब अंदर सोच होती है तो अंदर से आपको जब प्रसन्नता आने लग जाती है तो ये ईश्वर की आवाज है, ये ईश्वर की सलाह है। ये वार्तालाप आप और ईश्वर कर रहे होते हैं। यहां विचार ये है कि आप अनुभव कर लेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, और सबके अंदर ही चल रहा होता है। ऐसा नहीं कि हमारे अंदर है आपके अंदर नहीं है। पकड़ किसी किसी को इसकी आती है, समझ किसी किसी को आती है। समझ उसी को आएगी जो इतनी गहराई में जाकर इतने सूक्ष्म भाव को समझेगा। यही है ईश्वर से बात करना। ये वार्तालाप चलता रहता है। इसी को आकाशवाणी भी बोलते हैं। मुसलमान लोग इसको गैब की आवाज कहते हैं। आपने भी सुना होगा, हमारे हिंदू शास्त्रों ने जैसे कृष्ण जन्माष्टमी जब होती है तो उसमें क्या बताया गया है। जब कृष्ण का जन्म हुआ था, कंस आया, उस बच्चे को मारना चाहा है ना, जबकि कृष्ण को हटा दिया गया था, उनकी जगह कन्या रख दी गई। कन्या का जब टांग पकड़ के वो पटकना चाहा था मारने के लिए, तब आप सुनते हैं कि एक आकाशवाणी हुई कि हे कंस, जिसको तू मारना चाहता ना वो पैदा हो गया है, इसी के द्वारा तेरी मौत होगी। या जो भी उसमें कहा गया हो, मुझे बहुत ज्यादा याद नहीं है। आकाशवाणी का अर्थ होता है अपने अंदर जो एक भय या हर्ष की उपज होती है, उसी को आकाशवाणी कहते हैं, जो हृदय आकाश के अंदर से प्रकट होती है और आत्मा उसको सुनता है, जानता है। हर्ष और भय दो प्रकार की आकाशवाणी होती है, अंदर से आवाज भी आती है। चलो फिर आगे चलते हैं। आप इस संसार में है, इस धरती पर है। मिट्टी से बने हुए पदार्थों का से आप वार्तालाप करेंगे या आप क्या करेंगे, उपभोग करेंगे। इससे आपका उपभोग करना है। क्यों? क्योंकि जड़ पदार्थ है, ये आपके लिए है, आप इसका उपयोग करते रहिए। इसी प्रकार से आप वायु के आकाश के अंदर हैं, आकाश से आपका क्या संबंध है, क्या करेंगे? आकाश का आप उपयोग करेंगे, यानी उस खाली स्थान में आप चलते फिरते रहेंगे। ये आकाश का उपयोग हो गया। आप हैं
हवा चल रही है, आपके शरीर को टच कर रही है, आपके जीवा यानी मुख और नासिका के आगे से हवा निकल रही है, आ रही है। इसको क्या करेगा आप? इसका उपभोग करना। सांस लेते रहेंगे, आपका जीवन चलता रहेगा। जो आप शब्द का उच्चारण कर रहे हैं, इस वायु का उपयोग है। वाणी से भी आप वायु का उपयोग कर रहे हैं, नासिका से भी आप वायु का उपयोग कर रहे हैं, त्वचा से भी आप वायु का उपयोग कर रहे हैं। यह हमारा धर्म है। आकाश का भी उपयोग कर रहे हैं, उसमें चल फिर रहे हैं। धरती का भी उपयोग कर रहे हैं, उसमें से जो उपज हो रही है इस शरीर को खिला भी रहे हैं और इस धरती पे चल भी रहे हैं। अब अग्नि का देखिए, सूर्य की किरणें जो आपको लग रही हैं, इस किरणों का आप उपयोग कर रहे हैं। ये किरणें आपकी श्वासों के द्वारा अंदर जा रही हैं। आपके अंदर 37 डिग्री टेम्परेचर सेट कर रखी है, जिसके द्वारा आपका जो ब्लड है जम नहीं पा रहा है, जिसके द्वारा आपका ब्लड तरल होकर पूरी शरीर के अंदर एक एक नसों के अंदर विचरण कर रहा है। तो आप इस अग्नि का उपयोग कर रहे हैं। उपयोग ना हो तो आप किसी काम का नहीं है। फिर आकाश के लीजिए, आपके कान हैं, शब्द आकाश में ही विचरण करता है। यहां से हमारी वाणी से निकल रहा है, इस आकाश के थ्रू आपके कानों तक पहुंच रहा है। आप इस शब्द का उपयोग कर रहे हैं और हमारे लिए ही सब बना हुआ है, हमारे उपयोग के लिए ही बना हुआ है। अगर उपयोग ना करें तो सब व्यर्थ है, हमारे किसी काम का नहीं। और उपयोग ना करें तो आपका जीवन भी नहीं चल सकता। इस जीवन को चलाने के लिए ही ये सब चीज बना हुआ है, इसलिए इसका उपयोग करो। अब आ जाइए, आप क्या हैं? आप होश हैं, ज्ञान स्वरूप हैं, सचेत हैं। अगर आप अपने को और पराये को नहीं जान पा रहे हैं तो आपका ये उपयोग नहीं हो रहा है। आप अपने को भी समझते हैं, दूसरे को समझते हैं। ये आत्मा का उपयोग कर रहा है, अर्थात अपना उपयोग कर रहे हो। अगर आप अपने आप को जान नहीं सकते, समझ नहीं पा रहे हो, तो ये उपयोग नहीं है। फिर धरती पे आना ही व्यर्थ हो गया। इसलिए हम क्या हैं, कैसे हैं, कहाँ हैं, क्या कर रहे हैं, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, ये हमारा कर्तव्य है। इसलिए हमें अपने को अर्थात स्वयं के स्वरूप को भी जानना अनिवार्य हो गया। अन्यथा सब जितना भी खेल है ना, जितना आपके लिए है, होते हुए भी आप कुछ नहीं कर पा रहे, व्यर्थ जीवन जा रहा है। इसलिए अपने स्वरूप का अनुभव करो, जानो, समझो, इसका उपयोग करो भाई। ये सत्य स्वरूप, चेतन स्वरूप आप हैं। जब ज्ञान स्वरूप है तो इस ज्ञान का उपयोग क्यों नहीं कर रहे हो? इस ज्ञान का उपयोग करना हमारा धर्म है, हमारा लक्ष्य है। जैसे उन पांचों का उपयोग करना आपके लिए आवश्यक है, उसी तरह से ये
आत्म तत्व का उपयोग करना। उपयोग का अर्थ है वासनाओं में आप उपयोग नहीं कर रहे हो, डुबा रहे हो। आप उपयोग नहीं कर रहे हो, आप उसका नाश कर रहे हो, फंसा रहे हो। इसलिए अपने स्वरूप को जानो, समझो, मुक्त करो। ये आत्मा का उपयोग हो गया। अब आ गई बारी परमात्मा की। जब आप अंदर जाते हो, ब्रह्मानंद की प्राप्ति होती है। उसमें जब डूबते हो तो ये परमात्मा का उपयोग हो गया। अब इस परमात्मा का उपभोग करो। अगर जो उपभोग नहीं करता तो तब भी उसका जीवन व्यर्थ हो गया, क्योंकि जो करना था तो किया नहीं। अपने को जानना, ये अपने लिए कर्म करना है। ब्रह्मानंद में डूबना, ये अपने लिए कर्म करना है। बाकी वो शरीर के लिए है, मन तक सीमित है। वहां से शरीर आपकी जीवित रहेगी, शरीर का व्यवहार चलेगा, लेकिन आत्मा का पतन हो रहा है। आत्मा के लिए उपयोग नहीं हो रहा, उस शरीर के लिए उपयोग हो रहा है। आत्मज्ञान करते हो तो यहाँ आत्मा के कल्याण का उपयोग हो रहा है। ब्रह्मानंद में डूबते हो तो आत्मा के कल्याण का उपयोग हो रहा है। एक आत्मा के कल्याण के लिए करना है आपने, एक शरीर के कल्याण के लिए करना है। शरीर के कल्याण के लिए चींटी से लेकर सारे जीव करते हैं। समस्त 84 शरीर के उपयोग के लिए कर्म कर रहे हैं। संसार में आप देखिए, मनुष्य भी यही कर्म कर रहे हैं जो पशु कर रहे हैं, पक्षी कर रहे हैं, चींटी कर रहे हैं, कीड़े कर रहे हैं, मकोड़े कर रहे हैं। मनुष्य भी तो ये कर रहा है, लेकिन आत्मा के लिए क्या कर रहा है? विचार करो। बिरले कोई होते हैं, बिरले में भी आत्मा के लिए जानने के लिए बहुत आते हैं। कहीं न कहीं वो फंस जाते हैं, चलते हैं अध्यात्म में, फंस गए और कहीं। तो आत्मज्ञान आत्मा का उपयोग है, आत्मा के लिए उपयोग है, आत्मा के कल्याण के लिए है। और ब्रह्मानंद आत्मा के पूर्ण, जो उसकी जिज्ञासा है, पूर्ण जिज्ञासा, उस ब्रह्मानंद में आत्मा की शांत हो जाती है। अन्यथा इसकी जिज्ञासा बनी ही रहती है। ब्रह्मानंद में ही जाकर आत्मा पूर्ण महसूस करता है, शांत महसूस करता है, समस्त जिज्ञासा उसकी समाप्त हो जाती। आत्मा की जिज्ञासा क्या है? एक ही है। समस्त आत्मा के नाम की जितने भी हैं, सबकी जिज्ञासा एक है, दो नहीं है। तो जिज्ञासा है क्या? मस्त रहे, सुखी रहे। सुख के सिवा किसी को कुछ नहीं चाहिए। सबको सुख चाहिए। सुख के लिए ही धरती पे जितने भी जीव देहधारी हैं, सब भागम भाग कर रहे हैं। सब समस्त 84 सुख के लिए भाग रही है। लेकिन ब्रह्मानंद में जाकर असीम सुख की प्राप्ति हो जाती है। ये आत्मा के कल्याण की बात है। आत्मा के लक्ष्य की प्राप्ति हो जाती है। इसके प्राप्त करने के बाद में आत्मा का कोई लक्ष्य शेष ही नहीं रहता। विचार करो,
किसी भी प्रकार के सुख के लिए फिर आत्मा नहीं भागता। यहाँ पूर्ण कल्याण हो जाता आत्मा का। तो परमात्मा से हमें क्या चाहिए? परमात्मा का उपभोग करो मेरे भाई। कहाँ उपभोग करोगे? डुबकी लगाओ। सागर में आप जाओगे, सागर में डुबकी नहीं लगाए तो किसी काम का नहीं सागर के पास जाना। पानी को आपको प्यास लगी है, अगर पानी से आप अपने आप को तृप्त नहीं किए तो व्यर्थ है पानी का होना भी और आपका होना भी। प्यासे मर रहे हो और पानी है, पीना नहीं चाह रहे हो, किसी काम का नहीं। तो ब्रह्मानंद है, ईश्वर है, इसमें डूबो। परम लक्ष्य है। इस लक्ष्य की प्राप्ति के बाद में कुछ भी पाना शेष नहीं, कुछ भी जानना शेष नहीं, कहीं जाना ही शेष नहीं, कुछ करना ही शेष नहीं। क्योंकि अब आप जो आत्मा का लक्ष्य था उसको आपने पूरा कर दिया। आत्मा के भाग दौड़ समस्त जितनी भी उसकी भाग दौड़ थी यहां समाप्त हो जाती है। तो परमात्मा का वो क्या है? उसके ब्रह्मानंद में, उसके आनंद में डूबे रहना। आत्मा को उपयोग क्या है? आत्मज्ञान करके परमात्मा में निमग्न रहना। संसार का पांचों तत्वों का उपभोग क्या है? शरीर को जीवित रखने के लिए हर चीज, हर पदार्थ को यथाउचित देते रहना। आत्मा का कल्याण कर लिए, शरीर की आवश्यकता नहीं। आत्मा का कल्याण नहीं करोगे, बार बार जन्मते रहोगे, बार बार मरते रहोगे। अब जन्मना मरना है। जन्म और मृत्यु के विषय में अभी थोड़ी देर पहले वार्तालाप हो चुकी है कि जन्म कितना कष्टदायक है, मृत्यु कितनी कष्टदायक है। और जीवन तो आप लोग देख ही रहे हो। कितना भी दुनिया में आप सब कुछ पालो, इस मनुष्य की खोपड़ी कभी भरती नहीं, भरती नहीं। और की चाहत बनी रहती है। लेकिन ब्रह्मानंद में जाने के बाद में सब कुछ शांत होने लग जाता है। हमारी जिज्ञासा समाप्त हो जाती, हमारी कामनाएं खत्म। कामना खत्म, हमारा चलना खत्म। चलना खत्म, रास्ता किसी काम का नहीं। इसलिए जो चेतन मात्र का लक्ष्य है, उस लक्ष्य की प्राप्ति कर लो। यही है परमात्मा का उपभोग, यही है परमात्मा का वार्तालाप, यही है परमात्मा के साथ। अब अंदर आप चलेंगे तो क्या होगा, ये आगे के विषय है। यहां तक पहुंचिए, इस राज को समझिए, ब्रह्मानंद में गोते लगाते रहिए। ये आपकी जो बाहर की बुद्धि है ये समाप्त हो जाएगी, अंदर से मेधा बुद्धि प्रकट हो जाएगी। उसके बाद में आगे फिर कभी चर्चा करेंगे। हरि नारायण।
हाँ जी। किसी का कुछ इसमें अपना विचार हो तो प्रकट कर सकते हैं। हाँ जी डॉक्टर साहब।